हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं तरंग इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में। तो दोस्तों, ये एक फिलिप्स कंपनी का ब्लूटूथ डिवाइस है। तो ये डिवाइस का जो फॉल्ट है, कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए, ये मैं कैसे रिपेयर करूंगा आपको ये वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। और उसका पहले ही ओपन करने का तरीका न्यू टेक्नीशियन को मैं दिखाना चाहता हूँ। तो दोस्तों, आप अच्छा करके देखिए मैं किस तरह इसको ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद इसका जो साउंड प्रॉब्लम है, ये स्पीकर प्रॉब्लम हो सकता है, पीसीबी का साउंड ऐसे भी प्रॉब्लम हो सकता है अलग कुछ प्रॉब्लम। तो इसका प्रॉब्लम क्या है, सब कुछ टेस्ट करने के बाद पता चल जाएगा। तो चलिए फर्स्ट ओपन करने के बाद आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों, ये चैनल के अंदर मैं सीआरटी टीवी, एलसीडी, एलईडी सब कुछ टीवी का ऊपर में वीडियो बना के रखा है। और होम थिएटर, ब्लूटूथ, इस तरह इलेक्ट्रॉनिक्स जो डिवाइस आता है सबका ऊपर मैं रिपेयरिंग का वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों, इसीलिए ये छोटा सा काम है, बट कुछ भी काम छोटा नहीं है, इसीलिए ये भी न्यू टेक्नीशियन को जानना ज़रूरी है। तो दोस्तों, मैं काम कर रहा हूँ और आप देख सकते हो फास्ट पीसीबी का साथ जो कनेक्शन पॉइंट है स्पीकर, ये टेस्ट करके देखता हूँ, कुछ भी रीडिंग नहीं दे रहा है। बट मीटर को मैं कंटिन्यू मोड पर रखा है। तो चलिए दोस्तों, कुछ भी क्वांटिटी नहीं दे रहा है, तो स्पीकर का अंदर जो कनेक्टिंग पॉइंट है, तो यहाँ पर भी टच करके एक बार मीटर लेके देखना पड़ेगा कि दोस्तों, तब भी इसका जो स्पीकर होता है इसका कुछ भी रीडिंग नहीं दे रहा है, तो मतलब इसका स्पीकर फॉल्ट हो गया। तो ये स्पीकर को चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये स्पीकर चेंज करने का पहले आपको दिखाना चाहता हूँ ये ओपन करने का तरीका। तो इसी तरह इसको ओपन करने के बाद इसका जो पीसीबी को मैं अलग कर दिया। अलग करने के बाद इस तरह इसको ओपन करना पड़ेगा। और दोस्तों, ये जो स्पीकर है आप अच्छा करके देखिए किस तरह ये स्पीकर है। आपका पास सेम टू सेम ये स्पीकर है तब लगा सकते हो। मेरा पास सेम टाइप स्पीकर नहीं है, तब भी मैं एक अलग सा छोटा सा स्पीकर लगाऊंगा। तो दोस्तों, आप खुद ही देखिए, ये स्पीकर का अंदर ये जो रबर टाइप देखा जाता है, ये मैं ओपन कर लेता हूँ। ये ओपन करने के बाद मेरा पास जो स्पीकर है वहाँ पर ये रबर टाइप ये नहीं है, तो कोई बात नहीं, मैं ये स्पीकर के अंदर इस तरह लगाऊंगा। मैं डे नाइट से ये चिपकाऊंगा। आप ये लगा सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो, बट स्पीकर को अच्छा तरह से सेट करना पड़ेगा। तो कोई बात नहीं, मैं थोड़ा सा ये रबर लगा के एक बार सेट करके देखूंगा कि अच्छा तरह ये सेट होता है कि नहीं। तो दोस्तों, कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम हो सकता है। वो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम आप लॉन्ग डिस्कस करना चाहता हो तो आप सब लोगों के लिए, आप सब लोगों का रिक्वेस्ट से ही मैं एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया, व्हाट्सअप जैसा। तो वो ग्रुप पर आप फ्री में ज्वाइन हो सकते हो, आपका अपना प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हो। बहुत मेंबर अभी तक ज्वाइन हुआ है। वो जो ग्रुप में टेलीग्राम ग्रुप बनाया, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देख के रखा है। और उसका साथ में और एक टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वो टेलीग्राम ग्रुप का अंदर टेलीग्राम चैनल के अंदर अपडेट वीडियो मैं देते रहता हूँ। तो दोस्तों, इस तरह मैं इसका जो डे नाइट लगाने के बाद मैं इसका अंदर फिटिंग्स कर देता हूँ। फिटिंग्स करने के बाद इसका जिस तरह मैं ओपन किया, ये सेम तरह मैं इसका फिटिंग्स कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, कुछ भी प्रॉब्लम इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम का ऊपर आपको बात बताते मैं भूल ही गया। जो मैं टेलीग्राम ग्रुप बना के रखा है, वहाँ पर आप ऑडियो वीडियो कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रॉब्लम के बारे में सेंड कर सकते हो, डिस्कस कर सकते हो, वॉइस मैसेज दे सकते हो। ठीक है दोस्तों। तो वो ग्रुप पर ज्वाइन होने का पहले आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को फर्स्ट इंस्टॉल करना पड़ेगा। और उसका बाद ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो लिंक दिख के रखा है, वहाँ पर आप क्लिक करेगा तो आसानी से ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हो। तो दोस्तों, सब कुछ बिल्कुल फ्री में। तो आप सब लोगों के लिए मैं इतना कुछ किया। तो दोस्तों, ये चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। मैं आप लोगों के लिए बहुत हेल्प करते रहूँगा हर टाइम। आप ये वीडियो के अंदर कमेंट कर दीजिए कि ये वीडियो कैसे लगा। और दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। और ये चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए।